It's early in the morning, trying to be that, you know, morning person nowadays. We're going to meet an amazing personality, IPS officer. Let's see. I think sir is busy in exercise. Come, let's chat. So that's how your day starts? Yeah, I just walk out in my campus. Okay. So after waking up, I just freshen up and just walk in my campus. And at the same time, like, I get my morning reportings from the SPs. Okay. So same time, like, while walking, I can talk. So I just get the reportings, and if something is important, I just sit and note down. We can see that it's an extreme workout going on, like the way you are sweating. So, like, you do it yourself or you have a particular trainer? I have one of our person who helped me in getting things in a proper order. So that's how. We all know about your that transformation, you know, somewhere you were motivating a lot of people, me also. Like, I have tried a little bit of losing it, but your transformation is, I don't know, but like maintaining that is very tough, no? Not exactly. If you understand what actually is required, and if you just make some healthy change in your lifestyle, definitely one can sustain it, one can make it for longer term, or maybe for lifetime, you can say. So it is about the lifestyle. I won't take much of your time, so please continue. This was Sir's earlier picture. Just see the transformation. I should get motivated. See, this was Sir earlier. So this is how your day starts. Yeah. So, what are the main things you follow? Because transformation ke baad, I think you have to bahut hi follow up karte ho. Khane mein kya rakhte ho breakfast? Generally, I prefer to have a protein. जो भी protein sources हैं, उनको focus करते हुए जो main है, हो सकते हैं. तो generally, like, I focus with eggs, egg bites, and then chicken, something which I take, preferably take. I take some kind of carb, so like I will get my energy, immediate energy. And definitely I go for some fiber in terms of some veggies or some fruits. So that's how I take my energy. So you miss karte ho, jaise ki आप तो अभी शायद बहुत मेंटेन करके खाते हो, बट वो स्ट्रीट फूड्स एंड ऑल वो होता है। I eat daily, almost daily. So whatever I like, I get it to be modified for myself. Like जैसे this is chicken nugget. So fried. This is air fried. अच्छा air fried. So this is chicken nugget. I wanted, or basically my daughter wanted to have chicken nugget today. अच्छा I thought she is having fried one.
I said I will also have, but I, this is zero oil chicken nugget. Okay. You want to try? Yes, I want. This is air fried, no? Air fried. And what's your favorite food? I like everything. Basically, I love to test all kind of cuisines. Mm. And like yesterday we went out, mm. my daughter here only. So we had masala dosa, chole bhature. Yeah, and cheese cutlet. So Achha. That's like she choose what she want to have, and we all had. And then we went for the ice cream also. Okay. So, it is how like, I manage everything within my macros. Achha. So it's not like, aisa kuch bhi nahi hai. Basically, up, you try to control your fat sometime. But up, din mein, you calculate. Like, agar aapko itna fat ka requirement hai, accordingly, aap din mein cut kar lenge, and evening mein, you can go for that. So that's how it goes. And bachpan ke bhi yahi favorite cheeze hoti thi jo aaj hai. Almost I am a foodie. So I love to eat, I love to have almost everything jo bhi hota hai. Aur yahi tha mujhe ghar ka khana, especially jo mummy ka banaya hua khana hai wo bahut hi acha lagta tha. और अभी भी इफ आई विल गेट माय होममेड फूड तो आई विल प्रेफर ओवर एनीथिंग. It all depends, like it's there is nothing fixed, so as it comes things goes on. So kabhi yeah, especially when I am in range, so
चूँकि चार डिस्ट्रिक्ट में कई बार क्या होता है कि किसी डिस्ट्रिक्ट में कोई पर्टिकुलर इंसिडेंट होने से आई मे नीड टू गो देयर, आई नीड टू कैम देयर इफ सम बीबीआईपी विजिट इज देयर, ऑनरेबल सीएम इज इन द डिस्ट्रिक्ट एंड आई नीड टू बी देयर एंड देयर आर लाइक सम स्पेसिफिक काइंड ऑफ क्राइम विच इज हैविंग अ हीनियस नेचर, सो देन आई नीड टू बी देयर. So there are certain things. So one cannot say that this is how the day progresses. Normally it is like that. If I am in town and it's normal day, there is no, say, video conferencing or something. So then generally I am in office. So this is how it progresses. And sir, you said about crime and other stuff. Mostly police department ki ye sab leke chal raha hota hai. So like you have been for how many years, sir, now into the service? Almost 15 years. 15 years. A lot of experience, though, I'm asking. Wo personal level pe kabhi hamper karta hai, sir? Ye jo itna kuch pure din jata hai apne upar, sir? Not exactly. You need to synchronize with the things. मतलब generally क्या होता है कि आप अपने life में ना वैसे changes आते जाते हैं. Gradually आप पता चल जाता है कि आपका personal life और प्रोफेशनल लाइफ पैरेलली चलता है और बहुत सारी चीज़ें होती हैं. कई कई बार डेफिनेटली ओवरलैप कर जाती हैं चीज़ें. समटाइम्स यू विल नॉट गेटिंग अपॉर्चुनिटी फॉर गोइंग लाइक माय फर्स्ट वेडिंग एनिवर्सरी एंड देयर वाज अ पोल जस्ट बिफोर अ डे एंड ऑन द डे ऑफ माय फर्स्ट एनिवर्सरी देयर वाज अ ह्यूज लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम इन माय डिस्ट्रिक्ट एंड आई वाज ऑन द रोड फॉर फ्रॉम मॉर्निंग टू लेट इवनिंग. सो even could not talk to my wife on my first wedding anniversary. So this is how it happens. Many a times you don't have opportunity, but people understand, family members also know you joined the service and you are in police service, so you have to adjust with the requirement. Sir, aapne opportunity ki baat ki, to mujhe, main aapko iske pehle bhi, you know, we had a discussion, so wahi se main janta hu, you come from a very what to say, in a village background, your childhood, you came from this thing. वहीं से जाके you know that वहीं परिवार से एक बंदा IPS बनना and now a DIG. Do you remember that day, the first day you entered office as an IPS? वो गांव का लड़का एक IPS. Not exactly. Actually होता क्या है ना कि once you are selected, you go for a training in police training academy. Our training is a quite long training in academy. So, like, you grow, you develop, you learn many things. तो वो कभी दिमाग में आया नहीं. दूसरा कभी भी the officer kind of thing never came in my mind. So, मुझे लगता है कि एक routine process में सब चीज़ें चल रही हैं and nothing has changed. वो जो एक मैं ये मानता हूँ कि दिस इज जस्ट वे ऑफ टू लिव अ लाइफ, हमारी आजीविका का एक साधन है, तो वो उस तरीके का ही चल रहा है. एक काम हम कर रहे हैं, डेफिनेटली दिस वर्क हैज़ लॉट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, लॉट ऑफ पावर, सो दैट हैज़ इनहेरेंट रिक्वायरमेंट विच इज देयर, सो दैट यू हैव टू फुलफिल. यू कैन से डेफिनेटली मैं इसका जो है मैं पेरेंट्स को ही देता हूँ कि वहाँ से ही मुझे मिला है कि दे वर लीडिंग अ वेरी सिंपल लाइफ एंड माई फादर एंड माई मदर हैज वेरी सिंपल नेचर, सो मे बी बिकॉज ऑफ दैट आई गॉट दीज थिंग्स नेचुरली, कि मुझे कभी लगा नहीं कि हमें कुछ एक्स्ट्रा कुछ मिला है. और डेफिनेटली इट इज़ फॉर द पब्लिक. हमारा तो सर्विस सेवा में हमारे कंधों पे हम धोते हैं जिसमें लिखा होता है इंडियन पुलिस सर्विस, सो इट इज़ फॉर द सर्विस ओनली, फॉर द सर्विस ऑफ पब्लिक. एंड सर एक जो यंग ऑफिसर्स है, अपकमिंग ऑफिसर्स है, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से कई कई बार क्या होता है ना कि सर एक जैसे कि आप बॉर्न बॉटम एमपी में हो एंड इवन असम कैडर बैठे हो, तो उस जगह पे जाके मिक्स होना, हैबिचुएटेड होना, एंड दूसरी चीज जब आप पुलिस में हो आप बहुत जगह मिल नहीं सकते, अपनी यू नो आइडेंटिटी बता नहीं सकते, क्योंकि यू नेवर नो व्हाट अदर इज थिंकिंग. नहीं ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है. देखिए दो चीज़ है. पहली चीज़ तो आपने बोली कि नई जगह पे जाना, डेफिनेटली जब बिहार पहुँचे थे मेरा इनिशियली आई वॉज बिहार कैडर, तो बिहार में चीज़ों को समझने में शुरू में एक होता है, एडजस्ट करना होता है, बट ग्रेजुअली यू अंडरस्टैंड. बेसिकली जैसे मैंने आपको बोला 10.5 महीने की हमारी ट्रेनिंग जब एनपीए में थी, हैदराबाद में थे,
तो आप बहुत सारे लोगों से इंटरेक्ट किए, बहुत सारे लोगों से मिले, बहुत सारे ऑफिसर्स जो हमारे गेस्ट स्पीकर्स आते थे, सीनियर ऑफिसर्स और अदरवाइज भी जो अदर कोर्सेज होते हैं उनसे इनफॉर्मल डिस्कशन से होते थे, तो उससे आप बहुत कुछ सीखते हैं, यू ग्रो एज एन ऑफिसर, सो दैट हेल्प्स यू अलॉट। एंड जब पता है कि हम उस कार्डर में पहुंच गए हैं, उस कार्डर में सर्व करना है, तो उसकी परिस्थितियों के अनुरूप अपने आप को ढालना है, सो वो हो जाता है, इट कम्स नेचुरली। सेकेंडरी आई यू आस्क अबाउट व्हाट वाज योर सेकंड सर, अपनी आइडेंटिटी। या आइडेंटिटी, सो पुलिस इज नॉट मोस्टली इन ओपन स्पेस। हम मेरा तो ये मानना है, जैसे आप आइडेंटिटी रिवील करने वाली बात करें, मेरा ये मानना है कि हम कांच के घर में रहते हैं, सो लाइक एवरीबडी नोज व्हाट यू आर डूइंग। पुलिस के साथ तो ये है, तो यहाँ पे हम हाइड करने वाला कुछ भी नहीं होता, अंटिल वी आर इन द सम इंटेलिजेंस सर्विस, जब हम इंटेलिजेंस सर्विस में होते हैं, जहाँ वी नीड टू हाइड अवर सेल्फ, वी नीड टू गैदर इंटेलिजेंस एंड अदर। नॉर्मल कोर्स में तो इट्स क्वाइट कॉमन, मतलब आपको कभी ऐसा नहीं है कि आपको आइडेंटिटी हाइड करना है। आई फील प्राउड टू कॉल माई सेल्फ एज अ कॉप, मुझे अच्छा लगता है कि भाई हम पुलिस वाले हैं, ये जान के अच्छा लगता है, क्योंकि यह एक सर्विस है जो अपना 100% समय, एनर्जी, सब कुछ जनसेवा में देते हैं, ज़्यादातर समय आपको सड़क पे नज़र आते हैं, तो यही पुलिस है जिसके कारण ही हम अपने आप को सिक्योर फील करते हैं, हम अपने आप को सेफ फील करते हैं। एक एस्पिरेंट्स पॉइंट ऑफ व्यू सर, कि जो तैयारी कर रहा है, यूपीएससी हो या कोई भी जर्नी में ना, एक फ्रस्ट्रेशन पीरियड आती है जब यू आर ट्राइंग बट यू आर नॉट क्रैकिंग द एग्जाम, आपके साथ भी हुआ रहेगा। बट मेरा सवाल यह है कि बहुत लोगों को ये लगता है कि अरे इसने तो इस बार यूपीएससी कर लिया, ये आईपीएस बन गया, आईएएस बन गया, अब तो शायद इनका कुछ भी फ्रस्ट्रेशन नहीं है, अब तो जिंदगी में इसके कोई परेशानी नहीं है, वो आपका क्या कहना होगा? मैं यहाँ यही बोलूँगा कि जब हम ये मान के चलते हैं ना कि ये जीवन, जैसे कई बार आप मानते हैं भगवान यही अंतिम बार, इसके बाद और कुछ नहीं मांगेंगे, सो दिस इज़ नेवर एंडिंग प्रोसेस। आप लाइफ में जो संघर्ष है, आपके जीवन का संघर्ष है, वो कंटिन्यू होना है, और गेटिंग इनटू सर्विस इज जस्ट, जैसा मैंने बोला, एक आजीविका का साधन है, एक आपका एक प्रोफेशन है जो आप एक जॉब कर रहे हैं, दैट्स ऑल, और उस जॉब से जुड़े हुए कई सारे फायदे, कई सारे नुकसान आपको कंटिन्यूसली लेने पड़ेंगे, कंटिन्यूसली आपको वहाँ पर संघर्ष करना पड़ेगा अपने अस्तित्व को बनाए रखने के लिए, अपनी सेवा को देने के लिए, वो कोई भी जॉब हो, सो दैट इज़ विद द सिविल सर्विस ऑल्सो। तो आप कंटिन्यूसली आप संघर्ष करते हैं, कंटिन्यूसली आप चीज़ों को बेहतर करने के, संघर्ष से मेरा नकारात्मक मतलब नहीं है, ये एक इवोल्यूशन का प्रोसेस बोल सकते हैं, तो आप अपने आप को इवॉल्व करते हो, डेवलप करते हो, लर्न करते हो, कई सारी चीज़ें अनलर्न करते हो, दैट इज़ हाउ इट हैपन्स। तो आप एज एन ऑफिसर ये नहीं बोल सकते कि आप ये लाइफ हो गई खत्म, आपको बहुत सारा कुछ करते रहना है, करते रहना है। संघर्ष, जैसे आई विल जस्ट गिव यू एन एग्जांपल, आई वाज बिहार कार्डर, आई वाज सर्विंग देयर आफ्टर मैरिड, आई शिफ्टेड टू असम, तो मैं आई वाज एसपी औरंगाबाद बिफोर गोइंग टू असम, तो वहाँ से सीधे मैं असम पहुंचा। असम में जब मैं ज्वाइन किया तो आई रिक्वेस्टेड कि भाई मुझे एसएमईज नहीं आती है और मुझे किसी बटालियन में दे दे ताकि उस समय मैं लैंग्वेज सीख जाऊँ, यहाँ का कल्चर सीख जाऊँ, बट सम हाउ वहाँ गवर्नमेंट ने मुझे एसपी दरंग पोस्ट किया, और जब एसपी दरंग मैं पहुंचा, ज्वाइन किया, उसके थोड़े 3 दिन के अंदर ही वहाँ पर एक मर्डर हुआ। सो देयर वॉज सम स्टूडेंट जो एजिटेटेड थे, सड़क पे थे, उन्होंने मुझ जब मैं वहाँ पहुँचा उनसे बात करने की कोशिश की, तो आई वॉज टॉकिंग इन इंग्लिश और हिंदी, वो मिक्स करके मैं बात करने की कोशिश की, बट दे स्टार्टेड आस्किंग कि नहीं आप एसएमईज में बात करो, और दैट वॉज द डे जब आई फेल कि अरे मतलब लैंग्वेज इज इम्पॉर्टेंट थिंग, ऑब्वियसली इम्पॉर्टेंट थिंग। तब मैंने विद इन फ्यू डेज, लाइक विद इन अ मंथ, आई लर्न एसएमईज के लोगों से कम्युनिकेट कर पाऊँ, ये कर पाऊँ, बट दिस इज हाउ इट यू इवॉल्व। तो आपका इवोल्यूशन का एक प्रोसेस होता है, तो कंटिन्यूसली यू लर्न, बहुत सारी चीज़ें आप प्रोसेसेस होते हैं, प्रोसेसेस आप सीखते हैं, और हर दिन हम कुछ ना कुछ नया सीखते ही हैं, तो दैट इज हाउ इट हैपेंस। सर, बीइंग वन ऑफ द सीनियर मोस्ट पर्सन, आई वांट टू आस्क, जैसे सर आज के यूथ जो जो नया नया चीज कर रहे हैं, आप उनको बहुत सपोर्ट करते हो, मैंने कई बार देखा आप सोशल मीडिया में चीजें शेयर करते हो, तो एक ना ब्रिज तैयार नहीं हो रहा है कहीं ना कहीं, जैसे कि सर मैं पॉडकास्ट कर रहा हूँ, कोई व्लॉग कर रहा है,
पेरेंट्स स्टिल थिंक्स कि ये चीज सस्टेनेबल नहीं है, आपको क्या लगता है? क्योंकि यू हैव सीन द बिगर पिक्चर नाउ एंड द बिगर, मेरा ये मानना है, मैं सभी जगह जब भी बच्चों से कम्युनिकेट करता हूँ मैं उनको यही बोलता हूँ कि कोई भी कार्य, कोई भी जॉब छोटा बड़ा नहीं होता है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ तो यह है, सेकेंडरी व्हाट गिव्स यू सेटिस्फेक्शन इज मोर इम्पोर्टेंट देन एनीथिंग एल्स। तो आपका सेटिस्फेक्शन, आपका हैप्पीनेस सबसे इम्पोर्टेंट होता है। अगर आप जो आप एस्पायर कर रहे हैं, जो भी आप बनना चाह रहे हैं, जो भी आप करना चाह रहे हैं, अगर वो आपको हैप्पीनेस देता है तो वो सबसे इम्पोर्टेंट है, और आपकी एनर्जी वहीं लगाए जाने से आप सफल भी रहेंगे, खुश भी रहेंगे, और आप लाइफ लॉन्ग यू कैन स्टे, मतलब अपनी जो दक्षता है, जो आपकी इफ़िशेंसी, उसको मेंटेन कर पाएंगे। अदरवाइज़ क्या होगा कि आप ग्रेजुअली आप पहुंच तो जाएंगे किसी भी पड़ाव पे, आप मेहनत करके कैसे भी करके, बट आप वहाँ पे अपनी दक्षता को, अपनी इफ़िशेंसी को बना के नहीं रख पाएंगे, जो आपको नेगेटिव होगा। सो जनरली मैं सभी लोगों को बोलता हूँ कि भाई एक लता मंगेशकर अगर होते और उनको आप बोलते कि नहीं आप डॉक्टर बन जाइए, MBBS करिए, वो हो सकता है डॉक्टर अच्छे बन भी जाते, लेकिन आज हम नहीं जान रहे होते। या सचिन तेंदुलेकर इंजीनियर होते कहीं ब्रिज में, कहीं हो सकता है गवर्नमेंट ऑफिस में कहीं नौकरी कर रहे होते, या कहीं कोडर होते, बट ही वुड नॉट हैव बीन अ मास्टर ब्लास्टर। सो जैसे वो आज हैं बिकॉज देयर टैलेंट हैज बीन आइडेंटिफाइड एंड दे हैव बीन गिवन अपॉर्चुनिटी टू डू व्हाट दे वांटेड टू डू। तो वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, और यही हमें सभी के लिए करने देना चाहिए। आज के समय में कोई भी मतलब अगर मैं बोलूँ कि कोई भी जॉब, अगर वो जो दिस इज युग ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप, जब आपका एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स और आपका आइडियाज आर इम्पोर्टेंट, आपका एक आइडिया आपको कहाँ से कहाँ ले जा सकता है, यू नेवर नो। लाइक जुकरबर्ग ने फेसबुक का एक आइडिया लाया, नाउ ही इज वन ऑफ द रिचेस्ट एंड इन्फ्लुएंसर इन द वर्ल्ड। तो अगर वो उस जगह पे रुक जाते तो शायद वो आज भी कोडर होते या कुछ और होते। सो लाइक आपने उस आइडिया, आपके दिमाग में आया, आपने उसको काम किया और उसके साथ आप ग्रोथ किया। स्ट्रॉन्गली बिलीव वो चेन ब्रेक करना जरूरी है लाइफ। ऑब्वियसली अगर आपके जीवन में जो भी आप करना चाहते हैं वो करने दिया जाना इम्पोर्टेंट है, है ना। और ये बड़ा नहीं आप कितने स्केल पे कर रहे हैं, ये हार्डली मैटर्स। आपका सेटिस्फेक्शन, आपका हैप्पीनेस इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग। आई हैव अ क्यूरियस क्वेश्चन। व्हेनेवर आई मीट सेम पुलिस ऑफिसर, सर आप तो इतने साल से हो, कहते हैं कि पुलिस में रहते रहते ना ह्यूमन मैपिंग गेट्स स्ट्रॉन्ग। आई थिंक यू नो व्हाट इज ह्यूमन मैपिंग, व्हेन यू सी समबडी आपको समझ आ जाता है कि ये क्या चाहता है, क्या है। सर हाउ यू फील, बिकॉज आई स्टडी अ लॉट अबाउट ह्यूमन मैपिंग, ठीक है। तो सर आपका क्या राय है, इफ़ यू कैन शेयर एनी स्टोरी अबाउट ह्यूमन मैपिंग। देखिए यहाँ पर दो चीज़ें हैं। अच्छा। पहली चीज तो आप प्रोटोटाइपिंग हो जाना समथिंग विच इज़ रिलेटेड टू ह्यूमन मैपिंग। तो मेरा ये मानना है कि वी ऑल आर डिफरेंट, वेरी डिफरेंट। हम फेस वैल्यू पे जाके अगर कंक्लूड कर लें किसी भी चीज़ को तो दैट मे नॉट हेल्प। मैनी अ टाइम इट हैपन्स कि हमने सोचा है कि ये है भाई बीम है, ये पॉडकास्ट करते हैं, ये सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं, इन्फ्लुएंसर हैं, और इफ़ आई डिडक्ट समथिंग फ्रॉम दैट कि मैं ये मान के चलूँ कि नहीं इसके कारण ये ऐसे होंगे, इट मे नॉट बी नेसेसरी। वी ऑल हैव डिफरेंट पर्सनालिटी। तो पहली चीज़ तो ये होती है, तो किसी भी चीज़ पे हम इमीडिएटली कंक्लूड करना ठीक नहीं होगा, बट सेकेंडरी एक मोटा मोटा अंदाज आप ज़रूर लगा सकते हैं कि हाँ इसका ऐसा इंटरेस्ट रहा होगा, इसका टेक्नोलॉजिकल सेंस तो होगा। सो दीज आर सर्टेन थिंग्स। सो मैं कम्प्लीटली इसको डिनाई भी नहीं करता हूँ, बट ये बोलना कि 100% ही इसको मान लेंगे वो भी सही नहीं होगा। सर एनी फीडबैक फॉर मी, आई एम नॉट द राइट पर्सन टू गिव एनी फीडबैक, बट आई विल जस्ट टेल यू कीप डूइंग गुड वर्क, कीप लाइक रीचिंग यूर पोटेंशियल, जो भी आपका पोटेंशियल है उसको प्राप्त करने के लिए कोशिश करते रहे, एंड डू वेल इन लाइफ, दैट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग। लास्ट क्वेश्चन, टिप्स फॉर ऑल द एस्पिरेंट्स जो स्ट्रगलिंग। सबसे पहली चीज़ है कि आप अपने लक्ष्य को पहचानें, व्हाट यू वांट योर सेल्फ, मतलब आप जीवन में करना क्या चाहते हैं। कई बार क्या होता है कि हमारे लक्ष्य किसी और के लक्ष्य हो जाते हैं, तो वो ना हो, आपका अपना लक्ष्य, खुद का लक्ष्य क्या है वो होना चाहिए। सेकेंडरी आपने जो लक्ष्य निर्धारित किया है उसका आपका पोटेंशियल है कि नहीं,
पोटेंशियल से ये मतलब नहीं, हम बोलते हैं ना कि ह्यूमन का पोटेंशियल असीम है, बट नॉट एग्जैक्टली. हो सकता है कि आपका पोटेंशियल दूसरे क्षेत्र में ज़्यादा बेहतर हो जिस क्षेत्र में आप सोच ही नहीं रहे हैं. तो पहले तो आप पोटेंशियल अपना पहचान लें कि उस क्षेत्र में आप पोटेंशियल है कि नहीं, आप करना चाह रहे हैं कि नहीं. एंड सेकेंडरी, जब आपको पता चल गया आपका पोटेंशियल भी है, आपका लक्ष्य भी वही है, तब 100% अपनी एनर्जी उसको स्ट्रेटजी बनाने में, एक अच्छी रणनीति बनाने में लगा लें कि भाई कैसे हम उस लक्ष्य को अचीव करेंगे, उसके लिए हमारे रिसोर्सेज क्या होना चाहिए, क्या हमारी रिक्वायरमेंट्स है, क्या हमें पढ़ना है, क्या हमें नहीं पढ़ना है. तो ऑल थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर. तो आप वो एक अच्छी स्ट्रेटजी बनाइए, और जब आपकी अच्छी स्ट्रेटजी है, देन यू पुट योर 100% टू जो आपकी एनर्जी है, पूरा अपना अध्ययन है, जो आपका मेहनत है, पूरा उस पर लगा दीजिए उस लक्ष्य को प्राप्ति के लिए, और आई एम श्योर कि आपको सफलता मिलेगी. और इन केस अगर सफलता नहीं मिलती है तो बिल्कुल भी डिसर्टन होने की आवश्यकता नहीं है. जीवन में ये सब चलता रहता है, सफलता सफलता लगी रहती है. जीवन में बहुत सारी चीज़ें हो सकता है आपके लिए जीवन में कुछ बेहतर हो. और मैंने बहुत सारे ऐसे सिविल सर्वेंट एस्पिरेंट्स को जानता हूँ जो सिविल सर्विस तो नहीं क्रैक कर पाए लेकिन अन्य क्षेत्रों में बहुत ही अच्छा कर रहे हैं. तो ये है कि आप लाइफ में करते रहें, अपने जो आशा है उसको ख़त्म ना करें. एक असफलता ज़रूर हो सकती है, बट वो हो सकता है किसी बेहतर के लिए आपका मार्ग खोल रही हो. तो जस्ट कीप वर्किंग एंड लाइफ में कुछ अच्छा ही करेंगे. थैंक यू सो मच सर फॉर गिविंग द टाइम एंड अपॉर्चुनिटी. ऑलवेज अ प्लेजर टू मीट यू. बेस्ट विशेस. थैंक यू.